दोस्तों ये एलईडी रिपेयर होने के लिए आया बंद कंडीशन में था। मैंने बैक कवर खोल के चेक किया तो इसकी पावर सप्लाई बिल्कुल जली हुई थी, मॉसफेट फट गया था इसका। और PWM IC भी ख़राब थी, जो कि मैंने भी हटा दिया है, दोनों को रिमूव कर दिया है। और साथ में साउंड की IC जो है ये भी बिल्कुल जल गई थी, और ट्रैक भी जल गए थे। साउंड की IC के जो नीचे ट्रैक थे वो सारे जल गए थे। तो फिर मैंने इसका सोल्यूशन, ये मॉड्यूल लगा दिया साउंड की IC के लिए। यहाँ पे देखिए ये मॉड्यूल जो है, ये देखिए ये साउंड की IC के लिए मॉड्यूल है, जिसमें एक रेड लाइट जल रही है। और पावर सप्लाई के लिए 524 वाला मॉड्यूल, जो कि इसको इस तरह से लगाया मैंने, ऑटो कपलर निकाल के, ऑटो कपलर के दोनों वायर इधर ऑटो कपलर पे सोल्डरिंग कर दिया। और ये फिल्टर के नेगेटिव है कैपेसिटर पे, और ये ड्रेन पे लगा दिया रेड वायर को। और अभी इस कंडीशन में बिल्कुल अपना LED जो है बिल्कुल सही चल रहा है, साउंड भी बिल्कुल सही आ रहा है। और साउंड का जो वायर है दोस्तों, मैंने बहुत से मिस्त्री क्या करते हैं, यहाँ ऑडियो वीडियो के यहाँ जो RC के सॉकेट है RC पे लगा देते हैं। इससे प्रॉब्लम क्या आती है कि USB का साउंड नहीं आ पाता। फिर इसका तो आ जाएगा DTH का, तो इसका ऑडियो तो आ जाएगा, पर USB का ऑडियो नहीं आएगा। अभी मैंने जो वायर लगाए हैं वो IC के ट्रैक पर ही लगाए हैं, इधर से 3 नंबर और इधर से 3 नंबर, लेफ्ट से 3 और राइट से 3 नंबर, दोनों लेफ्ट राइट के हैं कनेक्शन, जहाँ पे मैंने ये कनेक्शन कर दिए। अभी इसमें दोस्तों USB चलाओ, चाहे ये चलाओ, चाहे HDMI चलाओ, सबका साउंड स्पीकर में आ जाएगा। और ये मॉड्यूल इधर, ये 12 वोल्ट से डायरेक्ट चल रहा है, 12 वोल्ट की सप्लाई यहाँ से दे दी इसे। और ये भी अपना जो मॉड्यूल है सारा सिस्टम ओके है। और देखिए आप, बिल्कुल सही चल रही है स्क्रीन, और साउंड भी ओके है, साउंड में भी कोई दिक्कत नहीं है। साउंड चेक करवा देता हूँ एक बार, ये म्यूट कर रखा है मैंने इसको, ये देखिए आवाज़ बिल्कुल सही है। तो आपकी भी प्रॉब्लम आती है दोस्तों, तो आप इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। मॉड्यूल, सारी चीज़ों का मॉड्यूल मिलते हैं और आसानी से वायरिंग भी हो जाती है। और किसकी वायरिंग किस तरह से होती है, इनकी सारे मॉड्यूल की जानकारी अपने ही चैनल पे है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो भी आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए दोस्तों। और LED से रिपेयरिंग जो भी प्रॉब्लम होती है, पैनल प्रॉब्लम हुआ, चाहे स्क्रीन जो भी है, बैकलाइट हुई, कार्ड हुआ, सारी सलूशन अपने इस चैनल पर मिलते हैं। तो आप और भी वीडियो है देख लीजिए। और आज के लिए इतना ही, और भी आएगा तो मैं आगे नेक्स्ट कल दूसरा वीडियो आपके लिए हाजिर कर दूंगा। अभी के थैंक यू।